फ्रेंड्स, मेरे चैनल भारत होम्योपैथिक में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कफ सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। फ्रेंड्स, आज हम बताते हैं किस कंडीशन में आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको एलर्जिक खांसी है, या फिर दमे की खांसी है, या घरघराहट के साथ खांसी हो रही है, या धूम्रपान की वजह से आपको खांसी है, या कुकर खांसी है, या कि दमे की खांसी की वजह से दम घुट रहा है। तो इन सारी कंडीशंस में आप जो है ये कफ सिरप ले सकते हैं। अब मैं आपको बता दूँ इंग्लिश में, जैसे कि एलर्जिक है, क्रॉनिक है, वूपिंग है, स्मोकर्स कफ है, ड्राई एंड प्रोटेक्टिव कफ, सफोकेटिव कफ है। इन सभी कंडीशंस में आप जो है इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। तो इसको दिन में 3 से 4 बार लेना है। जैसे कि एडल्ट हैं तो उन्हें 2 से 3 चम्मच टी स्पून जो है फुल टी स्पून दिन में 3 से 4 बार लें। और चिल्ड्रन हैं तो 1 से 2 टी स्पून जो है फुल, वो जो है दिन में 3 से 4 बार लें। ये आपकी खांसी पर डिपेंड, कंडीशन है उस पर डिपेंड करता है कि आपको कैसे लेना है। अगर आपको ज़्यादा नहीं है तो आप दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ज़्यादा खांसी उठ रही है, तो आप इसको दिन में 4 बार ले सकते हैं। इसको अब बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। जैसे कि आपने 1 से 2 चम्मच जो है चम्मच कफ सिरप लिया, उसको आधे जो ग्लास है पानी में, गर्म पानी में डालकर आपको इसको पीना है। सिर्फ एक एक घूंट कर कर आपको इसको पीना है। फ्रेंड्स, जिन लोगों को सूखी खांसी होती है उनके लिए एक अलग से सिरप है, वो आप ले सकते हैं। प्रोटेक्टिव ड्राई, ये है कॉफ एक्सपेक्टोरेंट। ये जो है ड्राई खांसी के लिए है, तो उसके लिए आप इसको ले सकते हैं। इन दोनों सिरपों को यूज़ करने का तरीका बिल्कुल सेम है। आपको 1 से 2 चम्मच जो है वो बच्चों को देना है, वो भी गर्म पानी में डालकर। और बड़ों को 2 से 3 चम्मच जो है वो गर्म पानी में डालकर बड़ों को भी उसी प्रकार से लेना है। और फ्रेंड्स, ये जो है इसको एक्सपायरी डेट ये 5 साल की होती है। इसकी जो बनने की डेट से है उससे आप 5 साल तक इसको यूज़ कर सकते हैं। यानी खांसी सही होने के बाद इसको आपको फेंकना नहीं है, आप इसको 5 साल तक यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड, होम्योपैथी की किसी भी जो दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। तो होम्योपैथिक को बढ़ावा दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।